आपके पास Realme C85 Pro या और कोई फ़ोन है, तो कैमरे में आप शटर साउंड को कैसे ऑफ कर सकते हैं। जब भी आप फ़ोटो क्लिक करते हैं इस टाइप से, तो आपको यहाँ पे साउंड आता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं एंड ज़्यादा भी आ रही है। तो अगर आपको इसको ऑफ करना है तो डायरेक्टली 3 डॉट्स पे जाके आपको सेटिंग के ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है एंड शटर साउंड के ऑप्शन को यहाँ से आप ऑफ कर लेंगे। बैक करेंगे, अब यहाँ पे आप कितनी भी फ़ोटो क्लिक कर ले तो आपको साउंड का ऑप्शन यहाँ से शो नहीं होता है। तो इस टाइप से यहाँ पे आप इसको कर लेंगे। बट किसी-किसी को यहाँ पे साउंड का ऑप्शन चाहिए तो यहाँ से आप डायरेक्टली इसको ऑन कर लेंगे, तो यहाँ पे ये साउंड हो जाता है। उसके बाद आपको क्या करना है, सेटिंग के ऑप्शन पे जाना है। अगर आपको साउंड का वॉल्यूम थोड़ा कम करके रखना है तो यहाँ से आप देख सकते हैं, इस पे क्लिक कर लिया आपने एंड आपको यहाँ पे मीडिया मीडिया आपका साउंड वॉल्यूम होता है, यहाँ से आपको कितना चाहिए यहाँ से आप इसको मैनेज कर सकते हैं। तो अब जब भी आप फ़ोटो क्लिक करेंगे तो आपकी कम वॉल्यूम में यहाँ पे साउंड क्रिएट होगी। तो इस टाइप से यहाँ पे आप इसकी सेटिंग कर लेंगे। वीडियो पसंद आई तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।